लें जी, जो लोग कहते हैं कि हमें चाय बनानी और हमारे पास जो है वो सिलेंडर वगैरह भी नहीं है, चूल्हा भी नहीं है और हमारे पास कोई बड़ी केतली भी नहीं है, तो हम कैसे चाय बनाएँ? तो उनके लिए 2 चीज़ें आपको लेनी चाहिए। एक तो आपको कप वगैरह चाहिए और साथ में जो है आपको ये ओवन चाहिए। तो अब आपको दिखाया जाएगा कि मैं कैसे ओवन में चाय बनाता हूँ और आप भी इससे सीखें। साथ-साथ मैं आपको बताता भी रहूँगा, ओके? तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैंने दोनों कप वगैरह में दूध जो है वो डाल लिया है और जितना-जितना था दोनों में आता है, मैंने दोनों में दूध डाला है। उसके बाद दूध डालने के बाद मैं इन दोनों कप को क्या करूँगा, इसके ओवन के अंदर रखना शुरू करूँगा। जैसा कि आपने देखा है कि दोनों कप के अंदर दूध फ़िल करके मैंने ओवन के अंदर रख दिए और अब जो है मैं ये 5 मिनट का यहाँ पे टाइम लगा दूँगा। तो ये आप देख सकते हैं मैं 5 मिनट का लगा रहा हूँ। अब 5 मिनट के बाद ये इसकी जो है हीटिंग स्टार्ट हो चुकी है। अब दूसरी तरफ मैंने 2 कप और वॉश कर लिए हैं ताकि क्योंकि जब वो बाहर निकालूँगा तो कप बहुत ज़्यादा गर्म हो चुके होंगे जो कि आपको पीने के लिए वो तो आप यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म होंगे, इसलिए 2 कप अलहदा से आप वॉश कर लें, ठीक है। अब आप ये अंदर देख सकते हैं, अंदर हीटिंग की वजह से जैसे ही उबलना शुरू होगा दूध, हम इसको बाहर निकाल लेंगे। तो कंटिन्यू है अभी। अगर आपको नज़र आ रहा हो तो देखें दूध अंदर उबलना शुरू हो चुका है। अब हम इसको बाहर निकालेंगे। ये देखें कितना उबल चुका है, धुआं भी निकल रहा है। अब इसको बाहर निकाला मैंने। बाहर निकाल के अब हम इसके अंदर पत्ती वगैरह और चीनी वगैरह मैंने डाल दी थी और इसको दोबारा उसके अंदर रख दिया है, ठीक है। और फिर से इसको स्टार्ट कर दिया है हीटिंग पे देना और ये हीट हो रहे हैं। आप लोग देखेंगे इसमें दोबारा से उबलना शुरू होगा चाय, तो हम इसको बाहर निकाल लेंगे और हमारी चाय जो है वो रेडी हो जाएगी। जी, बाहर अब निकालेंगे इसको, एक बार इसको चम्मच के साथ जो है ना अच्छी तरह से हिलाएंगे। जी, होगी रेडी। अब इसको मैं बाहर निकालूँगा। ये देखिए उबाला आया हुआ था, बाहर निकाल के इसको मैंने चम्मच के साथ अच्छी तरह से हिलाया, मिक्स किया ताकि जो नीचे शुगर थी या पत्ती थी वो अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स हो जाए। और ये चम्मच एज वो हम क्या उसके तौर पर यूज़ कर रहे हैं कि अब इसको हिला दिया मैंने, अच्छी तरह मिक्स करके शेक किया और इसको दोबारा से इसके अंदर रख दूँगा, ठीक है। और फिर से मैं इसको एक बार फिर से हीट करना स्टार्ट कर दूँगा। तो हीटिंग स्टार्ट हो चुकी है। अब देखना जैसे ही उबाल आएगा मैं इसको बाहर निकालूँगा। जी, तो इसको उबाला आया था, मैंने बाहर निकाल के दोबारा से इसको मिक्स किया और एक दफ़ा फिर से मैं इसको क्या करूँगा, उसके अंदर रखूँगा और रखने के बाद फिर ये स्टार्ट हो चुकी थी, चाय बन चुकी थी। मैंने उसको बाहर निकाला था, बाहर निकालने के बाद इसको दूसरे कप के अंदर जो है वो डाल दिया था क्योंकि ये कप इतने गर्म हो चुके होंगे कि आप अगर इनको होंठ अपने मुंह के करीब लाएंगे तो आपके होंठ जल जाएंगे। तो बेहतर है कि आप चेंज करें और उसके बाद इसके अंदर डाल के हम जो है चम्मच के साथ इसको प्रेस करेंगे ताकि जो चाय है इसके अंदर वो अच्छे से निकल आए। तो हमारी जो चाय है वो इसके बाद रेडी हो जाएगी। ये देखें अच्छे से इसको किया, ऊपर से प्रेस किया ताकि चाय जो अच्छे से निकल आए। तो जी हमारी जो चाय है वो रेडी हो चुकी है। तो अगर आप लोगों ने पीना है तो आ जाएं। ये था आपका ये मेथड इसको चाय बनाने का, ओवन में कैसे बनाते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़। हाय कितनी मज़ेदार चाय है ना, बहुत मज़े वाली चाय बनाता हूँ। आप बनाते हो तो बताओ।